स्वागत है तुम्हारा और एक नए व्लॉग में। तो आज मैं और एक व्लॉग शूट कर रहा हूँ। तो हम जा रहे हैं कहाँ बाहर कुछ चीज़ लाने के लिए। साथ में मेरा दोस्त भी आया है योगेश। तो आज हम बाहर जा रहे हैं कुछ एक सरप्राइज़ आपके लिए। तो दिखेगा ज़रूर क्या है वो सरप्राइज़। तो अभी जाते हम दिखाते कहाँ जा रहे हैं। जा रहे हम थाना। तो चलो। तो अभी हम निकल चुके हैं। हेलमेट पहन लिया है। हेलमेट पहनना सख्त ज़रूरी है क्योंकि अभी बाहर जाना है तो लॉन्ग रूट पे करने का। अभी देखो दोस्त भी बैठा है। तो चलो निकलते हैं। यहाँ से पेट्रोल भरा हमने। बिटावा में आए हम लोग अभी। हाय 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 कितनी लंबी बिल्डिंग। पिरामिड देखो कितनी बड़ी है। और सामने ग्रीन वर्ल्ड। दोस्तों फाइनली अभी हम शॉप पे आ चुके हैं। ग्रीन एप्पल जो कि थाना में है। इसका डिस्क्रिप्शन में आपको मैं लोकेशन दे दूंगा। तो अभी अपन फिलहाल अंदर जाके चेक करते हैं। अभी हम लोग अंदर आ चुके हैं। अंदर से उनका सेटअप पूरा ऐसा है। और हमारे सामने भी अभी कम से कम 2.25 लाख का एक पीसी बिल्ड कर रहा है। दोस्तों तो ये हमारा कैबिनेट है एंटी स्पोर्ट्स का, जिसमें 3 फैन है। और इसके अंदर सब आप सेट करेंगे, आपको दिखाते हैं। यह हमारा गीगाबाइट का मदरबोर्ड है। डिस्क्रिप्शन में आपको इसका मॉडल नंबर दे दूंगा, आप चेक कर लेना, बहुत अच्छा है। तो दोस्तों ये हमारा इंटेल कोर i5 का प्रोसेसर है 11 जनरेशन।
तो ये अभी हमारा कैबिनेट खुल चुका है और साथ ही साथ में और ज़रा कुछ बदलाव हो गया। फिलहाल थोड़ी देर पहले हमारे सामने एक दूसरे अंकल थे, सब सेट कर रहे थे और अभी दूसरे अंकल आ गए। उन्होंने तो हमारा 1 से 2 घंटा ले लिया है। 11 बजे आए थे और अभी बजे 1। तो अभी देखते हैं ये अंकल कितना टाइम लेते और कितना जल्दी करते। ये हमारे सब सेट हो चुका है। तुम्हें अभी मैं कुछ दिखाता हूँ। ये हमारा कैबिनेट है और ये रहा सब पीछे कचरा, सब वायर का भंडार है, सब वो सेट कर रहे हैं, सब इधर उधर जुगाड़ करके लगा रहे। तो यह हमारा AMD का RX 6600 ग्राफिक कार्ड है। बहुत तगड़ा ग्राफिक कार्ड है। शॉप वालों ने हम लोग को यही रेकमेंड किया कम बजट में, और ये बजट में भी है। प्लस AAA गेमिंग ऑलमोस्ट 4K में करवा के देता है और रिकॉर्डिंग भी एक नंबर प्रोवाइड करता है। हमारा ग्राफिक कार्ड बहुत संभाल के निकाल रहे अंकल। अभी देखते। हाय हाय क्या सेक्सी लग रहा है, देखो बहुत अच्छा है भाई। हमारा अभी ग्राफिक कार्ड PC में अटैच हो चुका है और अभी मैं आपको पूरा सेटअप दिखाता अंदर से कैसा है। ये रहा हमारा पूरा सेटअप। उसमें 8 GB का हमारा रैम भी दिख रहा है। फाइनली हमारा PC सेट हो चुका है, जिसमें अभी OS Windows 10 Pro डाल रहे। अभी देखते। तकरीबन 4 घंटे लगे और अभी देखते हैं सब कैसा होता है। दोस्तों फाइनली हम घर आके अभी मॉनिटर अनबॉक्सिंग कर रहे, जो हमको उधर बहुत लेट मिला, क्योंकि उधर ढूंढ के थक गए थे, मिल नहीं रहा। हमको भी घर पे आने के लिए बहुत लेट हो रहा था। तो आके अभी हम लोग सब निकाल रहे उसको अच्छे से, एकदम आराम से निकाल के सब साइड में रख रहे। चलो आगे देखते, सेटअप दिखा देते। तो दोस्तों फाइनली अभी मैं शॉप पे आ चुका हूँ। बहुत थक गया था, क्योंकि PC बिल्ड करने के लिए हमको करीब 4 से 5 घंटे चले गए। मेरा दोस्त भी बेचारा बहुत थक गया है। अभी वो घर पे चला गया है, वो आएगा ही। अभी उसको फ़ोन किया था, वो अभी आएगा। उसको बोला था कि अपने को PC सब सेटअप करने का है, तो अभी वो आएगा सेटअप करने के लिए। फिर उसके बाद आपको दिखाएंगे सब कैसा क्या सेटअप किया है। ये रही कीबोर्ड की लाइटिंग, हाय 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 हाय। और ये रहा माउस, देखो इसके मल्टी कलर है, कलर चेंज होते रहेंगे। और ये रहा PC, ये देखो। और ये रहा मॉनिटर अपना। तो ये रहा अपना सेटअप। ये अभी फ़िलहाल ऐसा है, बाद में उसको उल्टा करेंगे अपन। अभी इसका पूजा करेंगे। सब सेटअप कर दिया है।